तो क्या तुमने कभी सोचा कि जब हमें भूख लगती है तो हमारा पेट एक गुड़गुड़ू की आवाज कहाँ से लाता है? तो स्पीकर पेट है क्या? देखो हमारे पेट के अंदर कोई भी चीज़ नॉर्मल तरीके से पास नहीं करती है, कॉन्ट्रडिक्शन फॉर्म में पास करती है, जैसे कि ऊपर नीचे से ये पास करती है। और ये आवाज़ 24 घंटे दिन रात आती रहती है, लेकिन हमें ये आवाज़ नहीं सुनाई देती है, क्योंकि जब हमारे पेट में जब ये खाना भरा रहता है तो खाने की वजह से हमें ये आवाज़ सुनाई नहीं देती है। लेकिन जब हमारा पेट खाली रहता है तो पेट में ऑक्सीजन और H2O के अलावा कुछ नहीं रहता, जिसकी वजह से जो हमारा पेट है इस आवाज़ को बहुत तेजी फॉर्म में निकालता है, जो कि हमें सुनाई देता है। और कभी कभी तो पता ही नहीं चलता ये आवाज पेट से आ रही है या